हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने जा रही हूँ। अगर आप खांसी जुकाम से परेशान होंगे तो इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। इसे बनाने के लिए चाहिए हमें लौंग फूल वाली और काली मिर्च 2 चम्मच शहद और कुछ पत्तियाँ तुलसी के। अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, काली मिर्च और लौंग को एक में मिक्स कर लेंगे और उसे खलबत्ते में अच्छी तरीके से एकदम बारीक बारीक कूट लेंगे। इस तरह से अच्छे से कूट लेंगे। अब हमने इसको अच्छी तरीके से कूट लिया है। अब हम इसे बाहर निकालेंगे और शहद में इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे और उसी में 6 से 7 तुलसी की पत्तियां इस तरीके से तोड़ के इसको भी उसी में मिक्स कर लेंगे। चम्मच की सहायता से अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। इसे हमने अच्छी तरीके से मिला लिया है और अब ये हमारा जुकाम और सर्दी के लिए दवाई बन के तैयार है। आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो कैसी लगी।